मैं इसमें ये एल्यूमिनियम्स डाल दूं और आप देख सकते हो इसकी जो रिएक्शंस है वो चालू हो चुकी है। आप सभी से ये हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि ये एक्सपेरिमेंट घर पे परफॉर्म ना करें। हमने भी कई बार इसको ऑफलाइन परफॉर्म किया है, देन इसकी एक वीडियो बनाई है और वो भी पूरे सेफ्टी मेजर के साथ। आप देख सकते हो कि मैंने गॉगल्स भी लगा रखे ताकि आईज पे इफेक्ट ना पड़े। इसीलिए फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, कोई भी बच्चा घर पे ये वीडियो रिकॉर्ड ना करे या ये एक्सपेरिमेंट ना करे। हमारे आसपास अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो केमिकल रिएक्शन है? तो इसके बारे में जानकारी देते हैं हमें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ केमिकल रिएक्शन। आपको उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को ऑब्जर्व करना है। वो कैरेक्टरिस्टिक्स है क्या? तो आपके सामने ये 5 कैरेक्टरिस्टिक्स लिखी हुई है, जिसमें से सबसे पहला है इवोल्यूशन ऑफ गैस। आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है बच्चों, वो इवोल्यूशन ऑफ गैस के ऊपर होने वाली है। पहले हम इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं, देन इसका एक्सपेरिमेंट करेंगे। इवोल्यूशन ऑफ गैस में क्या हो सकता है? आपके सिलेबस में 2-4 टाइप की गैसेज हैं, जैसे कि हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरीन, सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ये सारी गैसेज हैं आपके सिलेबस में। तो एक रिएक्शन हम देखते हैं कि अगर मेटल एसिड या बेस दोनों में से किसी के भी साथ रिएक्ट करता है तो वो बनाएगा मेटल सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस। मतलब हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। हमें लेना है एल्यूमिनियम और NaOH जो कि बेस है ना? ये क्या है? बेस। तो जब भी मेटल बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा मेटल सॉल्ट और इसके साथ ही प्रोड्यूस होगी हाइड्रोजन गैस। अब हम कैसे टेस्ट करेंगे कि ये सच में हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है? तो इसके लिए हाइड्रोजन गैस का टेस्ट आपको क्या करना है, उस हाइड्रोजन गैस को कहीं पे कलेक्ट करना है। मान लो बलून में कलेक्ट कर लिया हमने, और उसके पास जब हम जलती हुई मोमबत्ती या जलती हुई माचिस या कुछ भी हम बर्निंग चीज लेकर जाएंगे तो ये इससे मतलब रिएक्शन करेगा और बहुत तेजी से पॉप साउंड रिलीज करेगा। वो साउंड ही इसकी कैरेक्टरिस्टिक है किसकी? हाइड्रोजन गैस की। हाइड्रोजन बहुत ज्यादा फ्लेमेबल सब्सटेंस होता है तो बहुत तेजी से जलता है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि हाइड्रोजन बहुत ज्यादा कंबस्टिबल है। इट रिएक्ट विद ऑक्सीजन इन एयर टू फॉर्म वाटर। पानी बनाएगा और बहुत ज्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज करेगा और वो एनर्जी होती है साउंड एनर्जी। तो इसको समझते हैं एक्सपेरिमेंट के थ्रू। तो करते हैं बच्चों, इसको एक्सपेरिमेंट के थ्रू समझते हैं। ये मैंने ले लिया एल्यूमिनियम का फॉइल, है ना? आपको पता हुआ एल्यूमिनियम फॉइल हमारे घरों में मिल जाती है। इसके अंदर मैंने प्रिपेयर कर लिया ये NaOH का सॉल्यूशन। ठीक है, बोतल को अवॉइड करना, बट NaOH का सॉल्यूशन इसमें मैंने प्रिपेयर कर लिया। मैं इसमें ये एल्यूमिनियम्स डाल दूँ और आप देख सकते हो इसकी जो रिएक्शंस है वो चालू हो चुकी है ना? नीचे इसने रिएक्शन स्टार्ट कर दी। ठीक है, देख सकते हो ध्यान से। और इसमें जो गैस प्रोड्यूस हो रही है वो है बच्चों हाइड्रोजन गैस। हमें इसको कलेक्ट करना है इस बलून के ऊपर। एक मिनट, इसमें मैंने गैस इकट्ठी कर ली है। ठीक है, तो बच्चों ये बना दिया हमने सेफ्टी यंत्र। इसको लगाते हैं आग। ठीक है, और ये जो बलून्स थी जिसमें हमने हाइड्रोजन गैस को फिल किया था, इसको अब हम जलाते हैं।